सुबह सुबह देखो चिली डिस्को डांस कर रही है और चिली बिना ट्रेनिंग दिए ही हेलो करती है। और टिम टिम भी, लड़कियां समझदार होती हैं वैसे। और हमारे पटेटो महाराज भी आ गए। वो देखो वहाँ चिली और टिम टिम बागड़ बिल्ले के पीछे पड़ गए हैं। फिर वो चाटा मार देगा तो रोएंगे फिर ये। और ये हमारी प्रिंसेस महारानी कैसे बैठी है और यहाँ हमारे प्लूटिंगो महाराज लेटे हैं। हाँ भाई, सोने का ही काम है, पढ़ाई वढ़ाई भी कर लिया करो। चलो डांस करके दिखाओ। फिर मैं अपनी छोटी सेना से मिलने जाता हूँ। फिर घर आकर काऊ की दवाइयाँ लेकर काऊ के बच्चे को देखने जाता हूँ। देखो कांताबाई का भी मन कर रहा है मेरे साथ जाने का। फिर मैं जाके